उमरकोट रिपोर्ट उल्फत फिदा हुसैन हैदरी। उमरकोट में नए तालीमी साल के आगाज पर मिलने वाली किताबें बारिश से भीगकर खराब हो गई हैं। इंतजामिया ने तलबा की मदद से खराब होने वाली किताबों को दूसरी जगह मुंतकिल करना शुरू कर दिया है। तफसीलात के मुताबिक सिंध हुकूमत की जानिब से नए तालीमी साल के आगाज पर फराहम की जाने वाली किताबों को गवर्नमेंट बॉयज हायर सेकेंडरी स्कूल उमरकोट के खस्ता हाल क्लास रूम में रखा गया था, जो बारिश से भीग कर खराब और तबाह हो गई हैं। स्कूल इंतजामिया ने तलबा की मदद से खराब और तबाह होने वाली किताबों को दूसरी जगह मुंतकिल करना शुरू कर दिया है। बारिश से मुतासिर होने वाली किताबें 6ठी से 10वीं जमात की थीं। नया तालीमी साल के शुरू हुए 3 माह का अरसा गुजर चुका है, मगर तलबा ताहाल किताबों से महरूम है। स्कूल के प्रिंसिपल का कहना है कि स्कूल को मिलने वाली किताबें तालीमी साल के आगाज पर ही बांट दी गई थी। खराब होने वाली किताबें TEO एलिमेंट्री की हैं। इनसे किताबें रखने के लिए जगह मांगी गई थी।